हाय दोस्तों, जैसे ही हम कान में एयरफोन लगाते हैं तो इससे निकलने वाली हाई फ्रीक्वेंसी की साउंड हमारे कान के अंदर ट्रैवल करना शुरू कर देती हैं और ये कान के नर्व सेल्स को डैमेज करती हैं। और डैमेज इस खतरनाक हद तक होती है कि हम बहरे हो सकते हैं। और ये डैमेज इरिवर्सिबल होता है जो कभी भी ठीक नहीं हो सकता। अब हमारे कान के लिए हेडफोन या एयरफोन कौन सा तरीकाकार सेफ है, इसको समझने के लिए हमारी इस पूरी वीडियो को पूरा वॉच करें। सबसे पहले हम देखेंगे कि साउंड वेव्स हमारे कान को कितनी हद तक डैमेज करते हैं। इससे बचा कैसे जा सकता है, वरना लोगों को यकीन करना मुश्किल है, क्योंकि वो सोचते हैं कि हम तो बहुत अरसे से लाउड म्यूजिक सुन रहे हैं और हम बहरे नहीं हुए। कान के अब हम कान के मुकम्मल हिस्से को समझते हैं। कान का जो बाहर वाला हिस्सा है, जो चौड़ा हिस्सा है, जो हमें नज़र आता है, इसका काम होता है सारी साउंड्स को इकट्ठा करना, इकट्ठा करके कान के अंदर मुंतकिल होना। अब ये जो बाहर वाला हिस्सा जो हमें नज़र आते हैं, इसको पिन्ना कहा जाता है। सारी वेव्स को इकट्ठा करते हैं, इकट्ठा करके आगे की तरफ मुंतकिल कर देता है। जब ये आगे की तरफ मुंतकिल करता है तो आगे जो हमें छोटा सा बारीक सा सुराख नज़र आता है, ये हिस्सा नाली नुमा होता है और इसको एयर कैनाल कहते हैं। एयर कैनाल का मतलब ये है कि इसमें से साउंड्स ट्रैवल करके अगले हिस्से तक पहुंचती है। इसके बाद वाले हिस्से को एयर ड्रम कहा जाता है। अगर में इमेजिन करें तो ड्रम का जो बाहर वाला हिस्सा होता है वो एक मेम्ब्रेन की तरह का बना होता है और मेम्ब्रेन को जितनी ज़ोर से बजाया जाता है वो उतनी साउंड्स पैदा करते हैं। और मेम्ब्रेन एक पतली सी लेयर होती है और लेयर का काम होता है साउंड को वाइब्रेट करना और वाइब्रेशन से साउंड्स पैदा होती हैं। इसी तरह हमारे कान के अंदर जो एयर ड्रम होता है, इसका काम होता है साउंड्स को वाइब्रेशन देना, वाइब्रेशन देने के बाद कान के उससे नेक्स्ट हिस्से की तरफ ट्रांसफ़र करना। और ये इतनी बारीक होती है, इतनी पतली होती है, जिसके बारे में अक्सर हमने छोटे होते सुना है कि अगर कान के अंदर कोई की या पिन वगैरह साफ़ करने के लिए यूज़ किया जाए तो हो सकता है हमारे कान का पर्दा फट जाए। और ये कान का जो पर्दा होता है इसको एयर ड्रम ही कहा जाता है। अगर कान पर ज़ोर से थप्पड़ भी लग जाए तो ये कान के पर्दे के फटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। जब एयरफोन हम कान के अंदर लगाते हैं तो उससे जितनी भी हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स निकलती हैं वो इस एयर ड्रम से टकराती हैं। एयर ड्रम टकराने के बाद इसको वाइब्रेट करती हैं और इसके साथ अगला हिस्सा होता है 3 हड्डियों का, यानी कि इसके आगे 3 हड्डियाँ मौजूद होती हैं जो इससे वाइब्रेट होने के बाद उस साउंड्स को नेक्स्ट हिस्से तक मुंतकिल करते हैं। इससे जो नेक्स्ट हिस्सा होता है इसको काकलिया कहते हैं। काकलिया एक पूरा फ्लूइड से भरा हुआ हिस्सा होता है और फ्लूइड के साथ जब ये तीनों हड्डियाँ, यानी हड्डियों का जो नेक्स्ट यानी लास्ट हड्डी होती है वो उस काकलिया से टकराती है। अब वाइब्रेशन इतनी ज़्यादा होती है कि काकलिया जो होता है ये फ्लूइड से भरा हुआ होता है और ये फ्लूइड के अंदर उसकी वाइब्रेशन यानी कि वाइब्रेशन बनाती हैं और साउंड वेव्स पैदा होनी शुरू होती है। अब कान काकलिया के 2 हिस्से होते हैं। एक हिस्से का काम होता है सारी साउंड्स को नर्व सेल्स तक पहुंचाना, क्योंकि काकलिया के अंदर सारे नर्व सेल्स मौजूद होते हैं। और दूसरा हिस्सा जो होता है इसका काम हमारी बॉडी को तवाज़न या बैलेंस में करना। अक्सर आपने देखा होगा कि अगर कोई शख्स बह रहा है, उसको सुनाई नहीं देता और वो सड़क के किनारे जा रहा है या कहीं रोड पे जा रहा है, उसको देखेंगे तो उसका जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो अनबैलेंस होता है, वो तवाज़न में नहीं होता, वो इधर-उधर देख के चलता है। और इतना यानी कि हलन है कि उसको पूरा नज़र आता है, सही नज़र भी आता है, लेकिन उसका बॉडी जो स्ट्रक्चर होता है या उसके चलने का जो अंदाज़ होता है वो एक आम और नॉर्मल शख्स जैसा नहीं होता, क्योंकि वो एक पूरा अनबैलेंस होता है। उसको समझ नहीं आती कि मैं चलूँ कैसे, क्योंकि उसको कोई वाइब्रेशन या कोई भी चीज़ सुनाई नहीं देती। अब जब ये सारी साउंड्स नर्व सेल्स के साथ टकराती हैं तो नर्व सेल्स को डैमेज करना शुरू कर देती हैं, क्योंकि ये एक सीक्वेंस के साथ, एक तरतीब के साथ लगातार साउंड्स वाइब्रेट हो रही होती हैं और ये एयर ड्रम के साथ लग रही होती है। एयर ड्रम्स की वाइब्रेशन हड्डियों को वाइब्रेट कर रही होती हैं और हड्डियां जो होती हैं वो यानी काकलिया को वाइब्रेट कर रही होती हैं। अक्सर आपने देखा होगा जब एक चीज़ को लगातार हम ज़रब लगाते रहें, उसको
पीटते रहें तो एक वक़्त आता है कि वो या फट जाती है या टूट जाती है। इसी तरह जब हम ईयरफ़ोन कान में लगा के लगातार साउंड सुनते रहते हैं, तो ईयर ड्रम के साथ वाइब्रेशन लगातार होती रहती है और ये कान के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हद तक हो जाती है। जब ये नर्व के साथ टकराती रहती है तो उसको डैमेज करना शुरू कर देती हैं और एक लंबे अरसे तक इसी तरह इसी अमल को रिपीट करते रहें तो एक वक़्त आता है कि ये सारी साउंड्स जो होती हैं वो सारे नर्व सेल्स को डैमेज